अस्सलाम वालेकुम। तमाम भाई खैरियत से होंगे, उम्मीद है। ये 10 फुट दरवाज़ा छोड़ा है और आज तीसरा दिन है। ये चारदीवारी की शुरू बुनियादें भर के 3-3 रद्दे लग गए सामने भी, और ये इस साइड से चौथी जगह पर जो है, चौथी साइड पे रद्दे लगाने की तैयारियां जा रही हैं। वो भाई ब्लॉक लगा रहे हैं, साइडों पे ला रहे हैं। वो भाई खोद के तो बुनियाद सीधी कर रहे हैं। ये मसाला तैयार है, इसके साथ साथ ये सारा काम बस नीचे से थोड़ी सी सेटिंग करने में टाइम लगता है। उसके बाद ऊपर हवेली फेरने में टाइम नहीं लगता। हवेली इंशाल्लाह जल्दी फिर जाएगी, मुकम्मल हो जाएगी। ये साथ माहौल है, देखें साथ ये फसलें लगी हुई हैं, गंदम लगी हुई है हर तरफ। ये साथ वाला प्लॉट भी है, इस तरफ भी गंदम है। ये इस तरफ को थोड़ी आबादी है।